ये जी 12 गेज के अंदर फ्रंट एलिवेशन की CNC लगाई है। इसका भी आपको विज़िट करवाते। बड़ा खूबसूरत किस्म का डिज़ाइन है इसका। और जो एक पीस में ये लगी हुई है, ये वाला 4.5 फीट ऐसे, 10.5 फीट ऐसे। अभी वो साइडें जो है हमने बंद करनी, 2 पीस और आएंगे। 3 पीस हमने ये लगा दिए। ये आपको सामने रोड भी नज़र आ रहा होगा। ये 12 गेज के अंदर है, 16 गेज का साइड फ्रेम है।